अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो यार अभी जो है ना मैं अपने सेटअप के ऊपर आया हूँ और फाइनली अभी जो है ना मैंने अपने पिजन्स को रैबिट्स को इधर फीड वगैरह डाली है। और पिजन्स को ना एक बात बतानी है यार आप लोगों को। कल जो है ना मैं अभी आज 12 के कॉलेज से आया ना, तो यार मैंने देखा कि हमारा जो पिजन बेबी था ना वो फ्लाई करके इधर से हमारे सेटअप के ऊपर इधर से नीचे इधर आके जहाँ पे मैंने फीड डाली है ना इधर आके उतरा है। तो यार अभी ना जल्दी से मैं उसके ना पर काटता हूँ, क्योंकि वो इससे पहले के निकल के जाएँ हमारे सेटअप से ये पिजन, तो इनके पर काटने ज़्यादा बेहतर रहेंगे। तो यार फाइनली हमारे इस क्यूट से पिजन के साथ ना ऑपरेशन इसका हो चुका है यार। इसके सारे के सारे पर कट चुके हैं यार। अभी जो है ना इसकी डर खत्म है। बाकी पिजन के बेबीज को भी ना मैं काट दूंगा उनके पर। नेक्स्ट वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें।